सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और ये हमारा फर्स्ट ब्लॉग वीडियो होगा। और ये है मेरा पपी जिसका नाम ब्लैकी है और ये झाड़ू खाता है। इसको मैंने कितनी बार मना गई है झाड़ू मत खाने के लिए, कितनी बार मना गई है मैंने तेरे को। हाँ देखो, गुस्सा हो गया अब मेरे से। और हाँ, हमारे पास एक बिल्ली है, वो देखो, इसका नाम बिल्लू है। मैं देखो कितना महान इंसान हूँ। बिल्लू का मतलब बिल्ली का नाम बिल्लू रख दिया। इसको भी प्यार चाहिए होता है जब मैं ब्लैकी को प्यार करता हूँ। प्यार चाहिए, प्यार चाहिए। और हाँ, थैंक यू फॉर हमारे 250 सब्सक्राइबर कर लिया। थैंक यू सो मच गाइस। और ऐसे हमको प्यार दिखाओ और मिलते अगली वीडियो में। तब तक बाय बाय।